अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोबारा से मेरे साथ आज सुल्तान है, जो कि सुल्तान। अस्सलाम वालेकुम गाइस। सो टुडे वी गोना आज हम ट्राई करेंगे स्टेक्स और हम आप लोग को इसका फीडबैक देंगे, रिव्यू देंगे और बताएंगे कि ये कैसे है। नॉर्मली वैसे हमने गूगल पे देखा, ये 4.3 स्टार रेटेड है और हम देखेंगे ये इतना वर्थ करता है कि नहीं करता। रिव्यूज़ तो काफ़ी अच्छे हैं, स्पेशली इन बंस के काफ़ी मैंने रिव्यूज़ सुने थे और जो कि वाकई में नो डाउट बहुत मज़े के हैं। स्पेशली दिस सिनेमन बटर बहुत ही मज़े का है। अभी फ़िलहाल हमने ऑर्डर कर दिया है मोजीतो। दिस इज़ ओरिजिनल, जो कि ये लेमन है और ये रास्पबेरी। तो बाकी हमने ऑर्डर कर दिया है। जैसे ही हमारा ऑर्डर आता है देन आई विल शेयर विद यू और आपको उसका रिव्यू देंगे। तो यार मोजीतो ओरिजिनल जो कि लेमनेड टाइप है, बहुत रिफ्रेशिंग है, मज़े का है। और सुल्तान, गिव मी योर रिव्यूज़ अबाउट रास्पबेरी। लेट मी हैव अ टेक अ सिप। काफ़ी टेस्टी और काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। यार काफ़ी स्ट्रॉन्ग है स्ट्रॉन्ग टेस्ट है रास्पबेरी का। और लाइक इट्स you can feel it, the flavor, you know, very strong flavor. The first sip, जैसे first sip पियोगे ना, you can just feel it. तो यार ऑर्डर हमारा आ चुका है और सुल्तान बिज़ी है खाने में। मैं आपको बता देता हूँ कि ये रिबाई स्टेक हमने ऑर्डर किया है, जो कि मीडियम डन है, ठीक है। तो इसके अंदर से ज़रा जो है थोड़ा पिंक होता है, मीडियम डन होता है, और लिटिल जो अगर आप जूसी पसंद करते हो तो यू शुड गो फॉर द मीडियम डन। इसके साथ है बेक पोटैटो फुली लोडेड, इसमें चीज़ है, बेकन्स हैं और सावर क्रीम है, बटर है, ये सीज़र सैलड है और ये मशरूम सॉस है, चिली सॉस है और वो बारबेक्यू सॉस है, फ्राइड फिश, कॉल्सा। दिस इज़ अ रिबाई स्टेक बट दिस इज़ अ वेल डन, जो कि पूरी तरह से पका हुआ है, बिकॉज सुल्तान वांट्स अ वेल डन। दिस इज़ आल्सो रिबाई। ये 16 ऑन्स है, ये 12 ऑन्स है और ये 10 ऑन्स है। दिस इज़ आल्सो बेक पोटैटो बट इसमें चीज़ और बेकन नहीं है, इसमें सिर्फ मैंने बटर और सावर क्रीम इसमें से वो डलवाया। ये कॉल्सा है और ये रिब है, जो कि रिब विद बोन्स, इसमें ये बोन है और इसमें ये फुली कवर्ड किया हुआ है इन्होंने बारबेक्यू सॉस से। तो और ये कॉर्न्स हैं, स्वीट कॉर्न्स। और चलें एंजॉय करते हैं, स्टार्ट करते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं कि इसका कैसा टेस्ट है। रिबाई स्टेक, ये जैसे मैंने आपको बताया था काफ़ी यू नो बहुत जूसी। इसको मैं मशरूम सॉस के साथ ट्राई करता हूँ, मशरूम सॉस के साथ डिप करके। कैसा टेस्ट? ये टेस्ट नो डाउट बहुत अच्छा है, बट जो टेंडरनेस है
मीट की फिश, यू नो Delicious. वेरी जूसी एंड बहुत ही लाइक मुंह में घुल रहा है बेसिकली। Yeah. बहुत ही जूसी है, लाइक आई कैन नॉट एक्सप्लेन। ये पोटैटो इसको ट्राई करते हैं, इसका क्या है। इसकी जो स्किन है वो बहुत टेस्टी होती है बेक पोटैटो की। तो उसके साथ थोड़ा सा ये सावर क्रीम है, ये भी लगा देता हूँ मैं। बेक पोटैटो और काफ़ी बटरी सा है क्योंकि इसमें वो बटर है और क्रीम है, तो बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है इसका। हाँ सुल्तान, आप मुझे कैमरा दो और आप बताओ कि कैसा है, ट्राई करो। आई थिंक आपका वेल डन है। Yeah, well तो done. Ribeye. जैसे आप देख लेंगे ये कटिंग से ही आपको पता चले कि काफ़ी जो है बहुत ही अच्छे से कुक हुआ हुआ है। आई थिंक ये फैट है। Yeah. काफी ज़्यादा फैट है. आप इसको पूरा वो एक काम निकालो, बताओ, हाँ यहाँ फैट से के साथ ही ले लो आप। हाँ। So let's dip with the या इस पे ट्राई करो मशरूम। मशरूम सॉस पे। कैसा है? ज़बरदस्त, अच्छा है? बहुत डिलीशियस है. और ये है फ्राइड फिश। फ्राइड फिश. फ्राइड फिश आपने ट्राई की? इन्होंने थोड़ा इसको कच्चा रखा है इसको, ठीक है, मतलब प्रॉपर्ली कुक नहीं किया, थोड़ा कच्चा रखा है इन्होंने इसको, शायद उसमें से कुछ अच्छा टेस्ट आए. बाय द वे नुमान भी हमारे साथ है, लेकिन बट ही इज लिटिल कैमरा शाय, सो ही डोंट वांट टू कम इन द वीडियो, सो दैट्स व्हाई वी आर गिविंग टू गुड आमिर भाई, टू गुड. फ्राइड फिश भी टू गुड है इसकी. और यार ओवरऑल हमने यहाँ पे फूड ट्राई किया, नॉट ओनली द फूड बट द एनवायरनमेंट इज़ आल्सो गुड. और एज आई सेड द 4.3 रेटेड रेस्टोरेंट ऑब्वियसली इट वर्थ इट, एंड एनवायरनमेंट जस्ट इनरिच द योर एक्सपीरियंस ऑफ डाइनिंग हियर. You can enjoy while dining. या यू कैन रियली एंजॉय वाइल्ड डाइनिंग. सो अभी मैंने इसका रिव्यू नहीं किया, ये जो है अभी बाकी है. सो जस्ट ऑन द वीडियो आई विल जस्ट टेक वन बाइट ऑफ इट. So I guess. Sudan, can you help me? Yeah, thank you so much. See the tenderness of this. It's very, you know, yeah. तो ये हम इसको अभी ट्राई करते हैं. बेसिकली इस पर सॉस लगाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ऑलरेडी ये बारबेक्यू सॉस में डिप हुआ हुआ है. तो रियली मैन, no words, amazing, and really it's just start melting in your mouth whenever you start eating it, start melting in your mouth. So no doubt, very good, fantastic. तो यार खाना हमने खा लिया और आई एम लाइक, मैं तो फुल हो गया. और सुल्तान क्या चल रहा है? सुल्तान लेफ्ट राइट सारे हेल्प आउट कर रहा है खत्म करने में. ये बेस्ट प्लान है. हाँ ये 5 ज़बरदस्त के बने सुल्तान शेफ का खास है. कुछ सॉस कुछ भी नहीं है, ये तुमको सॉस नहीं लग रहा है, इसके अपना इसका मसाला ना वो कैसे है? ये तुम्हारी सब तुम्हारे लिए, ये बेस्ट पार्ट निकला है इसको. इसके वो ये लोग खाते हैं, मेरे पास क्यों नहीं आया वो? तुमने वो कराया ना खाओ यार, वो बना मंगाए ना, तो उससे मंगा खाओ भाई. अच्छा उसका देख मैंने फिर भी पैसा वसूल किया है भाई. वो मेरा भी पैसा खाओ वसूल ना, हुआ वो है. भी सिर्फ खाओ. मेरी जो है वो फिश है डालो मुंह में fish बाकी मुंह में डालूं, खाओ हेलो उसको. खाओ अगर हाँ, इसको ख़त्म करके मैं जाऊंगा फिश को. खाओ. बाकी पैसे वसूल वो है तो मेरे. खत्म कर. ये सलाद मंगवाई दो ने, सलाद आपने मंगाई ना, फिश सर मुफ्त में ही 2 मंगवाए, 2 ओ स्लाइडर. भाई मेरा ये मेरा 2 था. स्लाइडर आते हैं. बनाओ ये इनका बनाओ है, फिर ये इनका है. बनाओ. मैं मेरे 2 सीजर सलाद है मेरे 2. ओके गाइस, सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. बाय.